दोस्तों ये लेनकोलेन MKX गाड़ी है। MKX 2009। इसका मसला क्या था, ये गाड़ी क्रैंक हो रहा था, स्टार्ट नहीं हो रहा था। गाड़ी को मैंने डायग्नोज किया तो कोई भी कोड नहीं है। तो मैंने लाइव डाटा में चेक किया, इंजन स्पीड इसका 0 था, क्रैंक रोटेशन इसका 0 था। तो मैंने खोल दिया। इसका वायरिंग डायग्राम के बारे में बात करते हैं। तो ये क्रैंक सेंसर इसका फॉल्टी था, ये क्रैंक सेंसर। तो इसको रिमूव करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। ये पहले तो ये बिल्कुल अंदर जाम था और फिर इसका जगह बहुत ही मुश्किल। इसके लिए आपको एग्जॉस्ट फिल्टर खोलना पड़ता है और बहुत मुश्किल जगह में ये दिया होता है। तो क्रैंक सेंसर का लोकेशन बताएंगे इसमें, और इसके 2 वायर हैं। इसको मैंने डायग्नोज किया, ये पिन और ये पिन में कोई भी रेजिस्टेंस नहीं आ रहा है। 1500 ओम्स तक लाजिम रेजिस्टेंस आना चाहिए, 1000 ओम्स 1500 ओम्स तक, लेकिन इसमें कोई भी रेजिस्टेंस नहीं था। लेकिन इसमें अजीब बात ये थी कि ये कोई कोड नहीं बना रहा था। तो इसमें 500 ओम्स तक, 1000 ओम्स तक ऐसा रीडिंग आना चाहिए क्रैंक सेंसर में। बाकी ये खुद से एसी सिग्नल बनाता है, इसको कोई भी एक्सटर्नल वोल्टेज की ज़रूरत नहीं होती। कभी भी आपने क्रैंक सेंसर चेक करना है तो इसमें एक्सटर्नल वोल्टेज नहीं होती, ना ग्राउंड होता है। ये खुद से इलेक्ट्रिसिटी को जनरेट करता है। तो क्योंकि मैं थोड़ा इसमें कंफ्यूज हो गया था, इसके पिनों में कोई भी इलेक्ट्रिक नहीं आ रहा था, तो ये खुद से जनरेटर का काम करता है। इसमें यहाँ मैग्नेट लगा हुआ है, तो ये अंदर से ओपन सर्किट है, लेकिन कोड नहीं आ रहा था। तो ये मैंने इस तरह चेक किया। इसका ये जो कनेक्टर है, इसमें 47 और 46 नंबर पिन क्रैंक सेंसर में जाते हैं। 47 ग्राउंड के साथ लिखा होता है, 46 उसका पॉजिटिव पल्स होता है ये क्रैंक सेंसर का। तो वहाँ पे मैंने यहाँ से कंटिन्यूटी देखा, कोई कंटिन्यूटी नहीं है। और इसको हासिल करने के लिए बहुत कुछ खोलना पड़ता है, बहुत मुश्किल से निकाला। तो अभी लोकेशन बताते हैं, फिर गाड़ी को जब फिक्स करते हैं फिर स्टार्ट करके दिखाएंगे। तो ये सबसे पहले ये इसका ऑयल फिल्टर है। हमने इसका ये खोला था, कैटालिटिक कन्वर्टर, ये हमने खोला था इसके लिए, क्रैंक सेंसर के लिए। इसका लोकेशन यहाँ पे फिल्टर का है, यहाँ पे इसका लोकेशन आता है। फिल्टर खोल के अंदर हाथ हटाओ, ये सही से नजर नहीं आता है। बाहर हाल यहाँ पे इसका लोकेशन है, सही से नजर नहीं आता है। ये इसके वायरिंग है। यहाँ पे होल है, होल के अंदर ये सेंसर है। फिल्टर बिल्कुल अपने खोलना है। तो इसके 2 वायर है। ये है इसका, इस साइड में हमने एग्जॉस्ट फिल्टर खोलना है, रेडिएटर साइड में, फिर ये निकलेगा। इतना आसानी से निकलता नहीं है। ये इसका ECM है। ये जो सेंटर वाला कनेक्टर है, इसमें 47 46 नंबर पिन इसके क्रैंक सेंसर के हैं। ये मैग्नेट है। ये जब
किसी मेटल से टच होता है तो वो सिग्नल कंप्यूटर को देते हैं, ऐसी सिग्नल, जिससे फिर कंप्यूटर इसका टाइमिंग सेट करता है। अभी क्रैंक करो, स्टार्ट करो। माशाल्लाह बिल्कुल रेडी हो गया है। ये छोटा चीज की वजह से गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही। बस रेस छोड़ो।